जब भी हम लोग सेकेंड हैंड आईफोन खरीदते हैं तो बहुत बार देखा जाता है आईफोन में बहुत सारा प्रॉब्लम होता है सॉफ्टवेयर रिलेटेड। जैसे कि बहुत बार आपका स्क्रीन जो है वो स्टक कर जाता है, बहुत बार देखा जाता है कि ऑटोमेटिकली आपका जो फोन है वो रिस्टार्ट होता रहता है। आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं फिर भी फोन जो है वो स्विच ऑफ हो रहा है फिर स्विच ऑन हो जा रहा है। या तो बहुत बार ऐसा भी देखा जाता है कि अगर आप कैमरा में कोई फोटो क्लिक कर रहे हो तो फोटो तो क्लिक हो जाता है लेकिन वो अल्टीमेटली आपके गैलरी में नहीं पहुंच पाता है। तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम होता है सेकेंड हैंड आईफोन में। और अगर बाहर इसी चीज को आप रिपेयर करने जाओगे तो आपको बहुत ही डिफरेंट लॉजिक दे देगा। बहुत कोई कह देगा कि आपका मदरबोर्ड में इश्यू है, बहुत कोई कह देगा कि आपके आईसी चिप में प्रॉब्लम है। तो डिफरेंट प्रॉब्लम है और वो लोग चार्ज भी आपको बहुत ज्यादा कर देगा। ये सारे जो प्रॉब्लम होता है वो सिंपली यहाँ पे सॉफ्टवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम होता है जिसको हम लोग सॉफ्टवेयर की मदद से ही सही कर सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बहुत ही जबरदस्त सॉफ्टवेयर जो कि टेनोशेयर कंपनी की तरफ से आता है, रीआईबूट। और ये सॉफ्टवेयर की मदद से जो भी सॉफ्टवेयर रिलेटेड आपके आईफोन में प्रॉब्लम हो रहा है उसको आप एक चुटकी में खत्म कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल्स में बता रहा हूं किस तरह से ये सॉफ्टवेयर काम करेगा, स्टेप बाय स्टेप क्या प्रोसेस है। हालांकि ये जो प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल है, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे देख लोगे तो आपको यहाँ पे क्लियर समझ में आ जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक देके रखा है, उस लिंक को आपको फॉलो करना है और डायरेक्टली यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है। और इस चीज को आपको करने के लिए आपके पास एक पीसी होना चाहिए, डेफिनेटली आपके पास एक डेटा केबल तो होगा ही, और जिस फोन में प्रॉब्लम है ये तीन चीज आपको चाहिए और किसी भी चीज की आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उसको आप जैसे ही क्लिक करोगे टेनोशेयर रीआईबूट का जो प्रोडक्ट पेज है उसमें आप आ जाओगे। यहां पे आप लोग देख सकते हो सॉफ्टवेयर का यहाँ पे नाम है टेनोशेयर रीआईबूट। और ये सॉफ्टवेयर जो है वो iOS 17 को भी सपोर्ट करता है। और ये सॉफ्टवेयर क्या कुछ करता है इसमें डायरेक्टली मेंशन किया गया है। जैसे अगर आपका रिकवरी मोड है तो उसको आप सिंगल क्लिक में यहाँ पे एग्जिट या तो एंटर कर सकते हैं। 150 प्लस iOS जो यहाँ पे प्रॉब्लम है, आईपैड प्रॉब्लम है, टीवी ओएस या तो मैक ओएस में सिस्टम इशू है तो वो सारा कुछ इसमें ठीक कर सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे जितने भी सारे लेटेस्ट iOS है या तो आईपैड ओएस है, मैक ओएस है, उसमें आप डाउनग्रेड भी कर सकते हो, अपग्रेड भी कर सकते हो। तो आप अपने iOS और आईपैड ओएस या तो मैक ओएस डिवाइस में विदाउट पासकोड आईट्यून्स को फाइंड आउट कर सकते हैं, इजीली फिक्स कर सकते हैं कॉमन आईफोन एंड आईट्यून प्रॉब्लम्स को, जैसे कि 4013 एंड 4055 एरर को आप इजीली सही कर सकते हैं। तो यहां पे हम लोग चलेंगे और सबसे पहले ये जो फ्री डाउनलोड वाला ऑप्शन है इसको क्लिक कर देंगे। जैसे आप सॉफ्टवेयर को पहली बार ओपन करोगे आपके स्क्रीन के सामने कुछ इस तरह का दिखेगा। यहां पे आप लोग देख सकते हो iOS सिस्टम रिपेयर आप कर सकते हो। यहाँ पे केवल आईफोन को नहीं, आप आईपैड को भी यहाँ पे जो भी बग्स वगैरह है उसको ठीक कर सकते हो, डाउनग्रेड कर सकते हो सॉफ्टवेयर को। तो यहाँ पे हम लोग जाएंगे स्टार्ट रिपेयर ऑप्शन को क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लोग देख सकते हो आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाता है, या तो आप स्टैंडर्ड रिपेयर कर सकते हो या तो आप डीप रिपेयर कर सकते हो। अगर आपका जो प्रॉब्लम है वो बहुत ही छोटा प्रॉब्लम है उस केस में आप स्टैंडर्ड रिपेयर से अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, जिसमें आपके जितने भी सारे डेटा होगा आईफोन में वो बच जाएगा। लेकिन अगर आप डीप रिपेयर करते हो तो उस केस में आपका प्रॉब्लम भी बड़ा होगा, तभी आप डीप रिपेयर करोगे। उस केस में आपके सारे के सारे डेटा इरेज हो जाएगा और आपका फोन जो है तो 100% न्यू फोन की तरह आपका चलने लग जाएगा। तो मेरा जो प्रॉब्लम है वो ऑटोमेटिकली मेरा फोन जो है वो रिस्टार्ट हो जाता है। तो उस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए मैं यहाँ पे स्टैंडर्ड रिपेयर ऑप्शन को क्लिक करूंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अगर आपके पास आईफोन 8 एंड अबव है तो आपको क्या करना है, 7 प्लस है तो क्या करना है, और अदर डिवाइस है तो क्या करना है, अपने फोन को और अपने पीसी को कनेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे फटाफट कनेक्ट कर ले रहा हूं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने कनेक्ट कर दिया है, ऑलरेडी यहाँ पे चार्जिंग शो कर रहा है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरा जो फोन है वो iOS 17.3 पे चल रहा है। तो ये सॉफ्टवेयर बेसिकली करने क्या वाला है कि अगर आपके सॉफ्टवेयर में यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा था तो उसमें कुछ बग्स था, उस बग्स को वो हटा देगा और एकदम कंप्लीटली फ्रेश न्यू यहाँ पे iOS 17.3.1 डाल देगा। और उसी चीज को करने के लिए आपको ये सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है और उसके बाद आपका फोन जो है वो कंप्लीटली सही हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग चलेंगे और यहाँ पे डाउनलोड ऑप्शन को क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सॉफ्टवेयर कंप्लीटली डाउनलोड हो चुका है। अब आपका जो फोन है वो कंप्लीटली यहाँ पे रिस्टार्ट होगा और जैसे ही फोन आपका रिस्टार्ट हो जाएगा उसके बाद आपको सारा कुछ सेट कर लेना है। और जैसे ही आप सारा कुछ सेट कर लोगे आपको पता चलेगा कि आपके फोन में जितने भी सारे प्रॉब्लम है वो कंप्लीटली यहाँ पे सॉल्व हो चुका है।
तो इस तरह से आप इस सॉफ्टवेयर की मदद से बहुत ही आराम से आपके आईफोन में जो भी सारे प्रॉब्लम हो रहा है उसको सही कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इस सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक देखने को मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग डायरेक्टली इसको चेकआउट कर सकते हो और आराम से इस सॉफ्टवेयर की मदद से जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। तो ये था कंप्लीट वीडियो, आई होप आप लोगों को पसंद आया है। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।